हेलो फ्रेंड्स, आई एम मौसमी। मेरा amazon.in से एक प्रोडक्ट आया है, मैं अनबॉक्सिंग कर रही हूँ। ये उसका बिल है। पैकेजिंग तो बहुत अच्छा लग रहा है अमेज़न का। ये है सॉफ्ट टच का लेट सेव रेजर, वुमेन्स रेजर। ये लिवलेट है, कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं ये सब। यहाँ पे लिखा हुआ है हाउ टू शेव योर लेग्स, हाउ टू शेव योर अंडर आर्म्स, डिड यू नो हाउ टू यूज सॉफ्ट टच 6 रेजर। ये मैं पहली बार इस्तेमाल करूँगी, तो इसके साथ इन लोगों ने ये शेप फोम दिया है, लेट शेप का ही। 200 ग्राम का ये प्रोडक्ट है। ऐसे नोजल बहुत ही अच्छा है, नोजल सिस्टम में आता है। इसका बॉक्स काफ़ी अच्छा है। एंड ये 4 रेजर दिया हुआ है। रेजर के साथ ये कवर भी आता है। एवरी रेजर के साथ ये कवर आता है, ये बहुत अच्छी बात है। आप अगर कहीं पे ट्रैवल कर रहे हो तो ये बहुत काम आएगा, हाइजीनिक रहता है। ये है सॉफ्ट टच के रेजर। इसको आप ऐसे खोल सकते हैं एंड ऐसे लगा सकते हैं एंड ऐसे इस बटन को प्रेस करके आप इसे खोल सकते हैं। ये काफ़ी सॉफ्ट है। एंड ये बेंड भी होता है, तो आप जब नीज एल्बो वगैरह में करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। इसका हैंडल भी काफ़ी अच्छा है, ग्रिप है इसमें। ये ऐसे करके आप इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे 6 प्लेट दिया हुआ है। मुझे तो इसका पैकेजिंग बहुत ही अच्छा लगा। अब इस्तेमाल करूँगी तो पता चलेगा कि कैसा है।
तो गाइस ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको अच्छा लगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय।